हेलो मेरे प्यारे भाइयों, तो आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल राठौड़ मॉडिफाइड वर्ड्स पर। तो कैसे हो आप? आज की वीडियो में हम बताएंगे कि RX 100 का साइलेंसर है, उसको कैसे हम साइलेंट कर सकते हैं, वो भी घर पर। चलो पहले आपको साउंड सुना देते हैं अभी कैसा RX 100 का ओरिजिनल साइलेंसर होता है और कैसा उसका साउंड साइलेंट होता है। आज हमारे साथ देंगे या नहीं देंगे? देंगे। नहीं भाई, अब बोल ले आ जाओ यार, सीना दे, आ जाओ, आजा यार, आजा आजा। ऐसी चल रही है, इसके लिए बाहर नहीं जा रहा है। आजा भाई। ये खड़ी हुई हमारी बाइक गाइस, जिसके अंदर ओरिजिनल RX 100 का साइलेंसर लगाया हुआ है। ओरिजिनल की क्या परेशान क्या वो निशानी होती है भाई? ये टूटा हुआ होता है थोड़ा मोटा, मतलब टूटा हुआ होता है या फिर कहीं से घसा हुआ होता है। ओरिजिनल की यही निशानी होती है। जो आजकल दुकानों में मिलती है नहीं, वो उसकी साउंड होती है, वो इसकी जैसी नहीं होती है। यही बात है। यही बात है भाई। इसकी साउंड सुना दो हमारे प्यारे भाइयों को। भाई मफलर इसके अंदर ही है। हाँ, आपको बता देते हैं साइलेंट कैसे होता है। चलो पहले एक बार इसके साउंड सुना देते हैं विदाउट साइलेंट किए। भाई मफलर इसके अंदर है। अब देखना आप कैसे साउंड हो। एक नंबर है। तेल की स्मेल आ रही है ना भाई? या पेट्रोल की आ रही है? पेट्रोल की डीजल की आ रही है भाई, डीजल बचा हुआ है अंदर। आगे हम यहाँ पर। अब साउंड सुनो, अब चेक करो। यहाँ पर कोई नहीं है, चारों तरफ खेत ही खेत है, क्योंकि यहाँ पर वीडियो शूट करने में बहुत ही आसानी होगी गाइस। अब साउंड चेक करो। बता देते हैं गाइस कि इसका साउंड है वो कैसे साइलेंट हम कर सकते हैं और किस तरीके से हम इसका साउंड है जो साइलेंट कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से। वो चीज़ है गाइस ब्रह्मास्त्र है। ये हम अक्सर बिल्डिंग वाले से बना सकते हैं। ये जाली होती है, इसके बार बार बनी होती है और ये मतलब इसके अंदर से अटक जाता है। वैसे इसके हम नट भी लगा सकते हैं। ये दे रखा है ना, छेद है ये, इसके अंदर नट भी लगा सकते हैं ऐसे कर कर ऐसे। ये अगर इसको लगाएंगे ना, पूरा साइलेंसर है जो साइलेंट हो जाएगा पूरा। अब स्टार्ट कर कर दिखाओगे, साइलेंट हो जाएगा पूरा साइलेंसर। आप देखना भाई पूरा। अब ये लग गई है पूरी तरीके से। आप चाहे तो यहाँ पर साइलेंसर पर नट भी लगा सकते हो। अब साउंड चेक करो भाई, पूरा साइलेंट हो गई है। अब साइलेंट हो गया भाई पूरा, है ना? देखने में पूरा साइलेंट हो सकता है क्या गाइस? हो चुका है। बैठ जाओ, क्या हो गया? दिखाते हैं आपको साउंड आपको वैसे अब दिखाएंगे कैसे होता है कैसे नहीं। वैसे चैनल पर नहीं हो तो गाइस सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ऐसी नई वीडियो देखने के लिए बाइक मॉडिफिकेशन पर। देखो भाई, बिल्कुल साउंड नहीं निकल रहा है, साइलेंट हो गया समय। ये टाटा बाय बाय, बाद में मिलते हैं भाई। हमने ले लिए CD 100 की चाबी। अब आपको साउंड सुनाएंगे कैसा साउंड होता है CD 100 का विदाउट मफलर के। जब आ गए थे हम घर पर, ये देखो ये खड़ी हुई हमारी CD 100 की बाइक। इसके अंदर है जो आपको पता ही है, यामाहा साइलेंसर है, यहाँ से स्विच इसका ऑन होता है, सब कुछ ऑन होता है इसका। अब इसके अंदर लाइट चली गई है बाइक के अंदर। अब इसका साइलेंसर हम दिखाएंगे कैसे होता है। अब देखो कैसी साउंड आ रही है। अरे बाइक की नहीं लगती है बाइक की, क्योंकि सारा फ्रेशर है ना जो पीछे की तरफ जाता है ना, इसके अंदर कोई जाली होती है। आपको दिखाते हैं। आपको कोई जाली वगैरह दिख रही है भाई? कुछ ही नहीं है। आपको फ्लैश लाइट ऑन करके दिखाते हैं। ये देखो मेरे प्यारे भाइयों, कुछ ही नहीं है इसके अंदर। ये देखो दूर दूर तक कुछ ही नहीं दिखाई दे रहा है। अब चेक करो, कुछ ही नहीं है भाई दूर दूर तक। ये यामाहा का ओरिजिनल साइलेंसर है भाई। इसके अंदर जो ये दिखाई दे रही है ना आपको, ये ऊंची नीची जगह है, ये अक्सर ओरिजिनल साइलेंसर में होती है। ये जो दिखाई दे रही है आपको, इसके अंदर है, ये इतना बाहर है और ये इसके अंदर का दृश्य है भाई। ये इसके अंदर है, बहुत ही बढ़िया लाउड साउंड है। इसके कारण आता है जो ऊंची नीची जगह है, क्योंकि इनके जरिए जो मान लो यहाँ पर है, ऐसे कर कर आता है साउंड है जो। अब सुनना, बहुत ही बढ़िया साउंड बनाता है ये साइलेंसर। यार पता नहीं इसके अंदर वो क्या कहते हैं, डीजल की स्मेल सी आ रही है, पता नहीं क्या हो
एक और जानकारी दे दें, अगर ये सिलेंसर आप रेकमेंड करते हो ना अपने बाइक पर, तो माइलेज आपको थोड़ा सा मान लो डिफरेंट आ जाएगा। 4-5 किलोमीटर में, 5-6 किलोमीटर में आपकी माइलेज बाइक की घट जाएगी गाइस, क्योंकि ये सीधा प्रेशर है जो बाहर की तरफ निकालता है। जो दूसरा इसका बाइक का अपने आप का होता है ना, ये वाला सिलेंसर, ये वाला, इसके अंदर जाली होती है, तो जाली के अंदर से वो रोक लेता है थोड़े से साउंड को, तो इसके अंदर कुछ ही नहीं होता, सीधा बाहर की तरफ जाता है भाई। बहुत ही बढ़िया सिलेंसर है। वैसे जो मॉडिफिकेशन करने के लिए, जो शौकिया तौर पर है, उनके लिए बहुत ही बढ़िया सिलेंसर है गाइस ये। सो गाइस, आप हमें कमेंट करके ये बताना कि हम इसी पर ही वीडियो बनाएं या किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाएं। आप कमेंट कर देना अपना नाम, हम ज़रूर पिन करेंगे। और ये ब्लॉग बताना आप कैसा लगा, लाइक कर देना, अच्छा लगा तो कमेंट भी कर देना, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं मेरे प्यारे भाइयों अगले ब्लॉग में। बाय बाय। इससे अगला ब्लॉग आएगा वो काफ़ी लंबा आएगा गाइस, उसको भी ज़रूर पसंद करना, वो भी इसी टॉपिक पर आएगा। बाय।